हेलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद आशीष। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, जूनियर असिस्टेंट एनटीए दिल्ली यूनिवर्सिटी का रिजल्ट आ चुका है और डिस्क्रिप्टिव और टाइपिंग लैंग्वेज को लेकर के बहुत डाउट बना हुआ है कि डिस्क्रिप्टिव और टाइपिंग लैंग्वेज किस लैंग्वेज में हमें देना है। तो उससे संबंधित मैं आपको इस वीडियो में सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि इसमें एस्से और कंप्रहेंशन की बात करूं तो एस्से और कंप्रहेंशन टेस्ट हमें उस लैंग्वेज में देना है जो आपने एग्ज़ाम के टाइम पे चूज़ की। यदि आपने एग्ज़ाम के टाइम इंग्लिश लैंग्वेज चूज़ की थी तो इंग्लिश, और हिंदी लैंग्वेज चूज़ की थी तो एस्से और कंप्रहेंशन टेस्ट हमें हिंदी में देना है। क्लियर को टाइपिंग की बात रही, टाइपिंग आपको उसी टाइम पे देनी है, उस लैंग्वेज में देनी है टाइपिंग हमें। वहीं पर चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा टाइपिंग का। या तो आपको हिंदी की चॉइस कर सकते हैं या इंग्लिश। और आपको पता है इंग्लिश में 35 वर्ड्स पर मिनट और हिंदी की बात करूँ मैं तो 30 वर्ड्स पर मिनट टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। और हिंदी में हमें अपने हिसाब से हम कोई भी फ़ॉन्ट चूज़ कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कोई भी अभी हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो हिंदी में हम किसी भी फ़ॉन्ट पे वहाँ पे टाइपिंग दे सकते हैं। ये डाउट आपका क्लियर हो गया हो तो हम आगे बढ़ें। और अगली बात करूँ मैं टाइपिंग को लेकर ये डाउट बना हुआ है कि टाइपिंग उसी दिन होगी या अगले दिन होगी। तो जहाँ तक 99% जो चांसेस हैं टाइपिंग लैंग्वेज का जो है उसी दिन ऑन द स्पॉट होगी, क्योंकि इसमें नोटिफिकेशन में दे रखा था ऑन स्पॉट टाइपिंग टेस्ट। तो आपके टाइपिंग ऑन स्पॉट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। और मैं अपने मार्क्स की अगर बात करूं कि मेरे एनटीए जूनियर असिस्टेंट में कितने मार्क्स आए, तो मेरे जो मार्क्स हैं वो लगभग 139 से और 140 के बीच लगभग इतने बन रहे हैं। बाकी मार्क्स खुलने के बाद तब पता चलेगा। तो आपके डाउट क्लियर हो गए हों तो आप अपने एस्से, कंप्रहेंशन टेस्ट और अपना टाइपिंग टेस्ट की आगे तैयारी करें। और मैं अपने चैनल पर और भी इन्फॉर्मेशन और आपको एस्से से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और एस्से में आपको कौन कौन से इम्पोर्टेंट टॉपिक तैयार करने हैं वो भी सब कुछ मैं आपको इस पर प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़िए। साथ ही किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए मैं इस पर अभी मैथ की तैयारी भी कराऊंगा। और आगे की जो वैकेंसी आ रही हैं जैसे यूपी पुलिस या एमटीएस, इनकी तैयारी भी हम अपने चैनल पर कराएंगे। तो हमारे चैनल से जुड़िए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।